हेलो फ्रेंड, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल ज्ञान टेक सीरीज। फ्रेंड, आज के वीडियो में बात करने वाले हैं कि अगर आप अपने फ़ोन पर गूगल क्रोम पर आप यूट्यूब देख रहे हैं, यूट्यूब पर वीडियो देख रहे हैं, लेकिन यूट्यूब वीडियो पर आवाज़ नहीं आ रही है, तो आपको अपनी वॉल्यूम भी फुल किए हुए हैं फिर भी आवाज़ नहीं आ रही है, तो आपको अपनी इस आवाज़ की प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे, कैसे फिक्स करेंगे, आज की इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूं। बस आपसे रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को पूरा देखें, तभी आप अपने यूट्यूब की आवाज़ की प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे, फिक्स कर पाएंगे। तो फ्रेंड, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप अपने क्रोम ब्राउज़र पर यूट्यूब वीडियो देख रहे हैं, आवाज़ नहीं आ रही है, इसके लिए राइट साइड के कॉर्नर पर थ्री डॉट में क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे, यहाँ पर गूगल क्रोम की सभी सेटिंग्स ओपन होके आ जाएंगी। थोड़ा सा नीचे जाएंगे, यहाँ पर आपको नीचे सेटिंग्स में क्लिक करना है। थोड़ा सा नीचे जाएंगे, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा साइट सेटिंग्स, यहाँ क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, थोड़ा सा आपको यहाँ से फिर से नीचे जाना है। यहाँ आपको देखने को मिलेगा साउंड्स, यहाँ क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका साउंड्स ऑफ है, यहाँ से इसको ऑन करेंगे। जैसे आप ऑन करेंगे, देख सकते हैं यहाँ से साउंड आपका अलाउ हो चुका है। अब आप जैसे ही बैक होके वापस आएंगे, आप कोई भी गाना सुनेंगे तो यहाँ पर जो आवाज़ नहीं आ रही थी वो आपकी आवाज़ यहाँ पर आ जाएगी। तो ऐसे ही आपको अपनी आवाज़ की प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। वीडियो पसंद आया हो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।